हेलो दोस्तों, आप अभी देख रहे हैं मैं यूट्यूब चैनल डियर हेलो रंजीत कुमार में आपका स्वागत है। तो चलिए आज हम बताना चाहते हैं कि वर्ल्ड में जितनी भी चीज़ है, आप जितने भी चीज़ देखते हैं या सुनते हैं, जितनी भी चीज़ है, अगर आपको नहीं आता है, अगर आप चाहते हैं कि हमको जल्द से जल्द देखें या खोजें, जितनी भी चीज़ है हमको पता करना है। वर्ल्ड में जितने भी चीज़ें हैं पता करना है, जैसे कटरीना का पिक कैसे डाउनलोड करें, शाहरुख खान का मूवी का पिक कैसे डाउनलोड करें, सलमान खान का पिक कैसे डाउनलोड करें। दुनिया में जितने भी वर्ल्ड में जितने भी चीज़ आप खोजना चाहते हैं या ढूंढना चाहते हैं या डाउनलोड करना चाहते हैं, तो आप क्रोम ब्राउज़र को ओपन कर देना है। चलिए तो हम चलते हैं क्रोम ब्राउज़र पर। यहाँ आपको एक सॉफ्टवेयर दिख रहा होगा, वो सॉफ्टवेयर मेरा है क्रोम ब्राउज़र। चलिए हम क्रोम ब्राउज़र पर ओपन करते हैं। क्रोम ब्राउज़र को क्लिक करते हैं तो क्रोम ब्राउज़र खोल दिए। उसके बाद यहाँ लिखा हुआ 2 प्रोसेस मेरा है। एक है या तो आप लिख के कर सकते हैं, या तो दूसरा प्रोसेस है मेरा या बोल के कर सकते हैं। तो चलिए पहला प्रोसेस बताते हैं लिख के। तो यहाँ लिखा हुआ है सर्च ऑफ टाइप वेब एड्रेस, माने आपको ये बोल रहा है कि आप क्या चीज़ ढूंढना चाहते हैं, क्या चीज़ खोजना चाहते हैं। तो यहाँ क्लिक करेंगे और जो चीज़ ढूंढना चाहते हैं, खोजना चाहते हैं, लिखेंगे कटरीना का पिक। कटरीना कैफ का पिक यहाँ लिखा हुआ है मेरा, लिख दिए कटरीना कैफ का पिक। सर्च करेंगे, उसके बाद आ गया जितना भी कटरीना का पिक है वो सब सारे आ जाएगा। जितना भी पिक है आप यहाँ से डाउनलोड कर सकते हैं, जितना भी पिक है डाउनलोड कर सकते हैं आप। तो चलिए फिर एक बार और बताते हैं। यहाँ क्लिक कर दिए और यहाँ लिखते हैं शाहरुख खान पिक। शाहरुख खान पिक, शाहरुख खान ऑफ पिक, और सर्च कर देना है। सर्च करते ही आ गया शाहरुख खान का जितने भी पिक है आप यहाँ से डाउनलोड कर सकते हैं, खोल के देख भी सकते हैं, यहाँ से डाउनलोड भी कर सकते हैं। और चलिए दूसरा प्रोसेस बताते हैं हम। आप अगर आपको लिखना नहीं आता है तो आप बोल के भी कर सकते हैं। तो चलिए दिखाते हैं। तो आपको यहाँ दिख रहा होगा लिखा हुआ है सर्च ऑफ टाइप वेब एड्रेस। इसको नहीं टच करना है, इसके कॉर्नर में जो एक आइकन दिख रहा है उसको टच करना है। टच करना है। चलिए टच करते हैं। टच कर दिए। उसके बाद इसमें बोलना है जो भी आपको सर्च करना है, इसमें बोलना है। टच करते ही बोलना है। मेरा अभी फ़िलहाल काम नहीं कर रहा है, चलिए फिर से करते हैं।